ली सामान और सामान मिलते कमेंट पे चिलका दुकान और आप डिमांड हिसाब से जहाँ डिमांड हाय गाइस एंजॉय हेमरम और तीन दो जिंदगी रे सबसे बड़ा टर्निंग पॉइंट तीन को दो चार दुकान नहीं आवे कना और ये तो सबसे पहले चाउमीन बना कना और देखा तो चाउमीन नते होंगे और बकरे कंटिन्यू थानते और तीन तीन घड़ी दुकान दुकान पूरे नते पे और ग्राहक तक घड़ी कना ग्राहक नते कना ठीक है तो कंटिन्यू थानते रेडी आज जो चाउमीन बना लगी और मैं फर्स्ट बार भी बना रहा चाउमीन तो गैस नो चूल्हा रे तावालिंग लादी किदा और तो इसिन हुआ नेलबन चिलका टेस्टी लिंग बना रखना सब और हजू पे हटियाते आप पे जम दाड़े और तरी सामान को दो यहाँ पे सॉस को मेना गया और जहाँटा की जरूरत पे डिमांड और डिमांड हिसाब से सामान पे नामा ठीक है और तिरलिंग बना उनगड़े और उदूग पे करना ठीक है मरीच को नॉय खादली होना इसिन लहा मरीच और तो प्याज खादली हुआ ठीक है दर्शक लय को दरांग में मरीच और प्याज ना खादली होना और इसिन लहा इन बाद पूरा चाट को हाने चाट को जो जिनिस अचार फचार को जो में और जहाँ की पे डिमांड वो हिसाब से अलिया ठेलार पे नामा ठीक है निदम जरूर से जरूर को ट्राई आलिंग टे जम करते चिलका लिंग बनावा नेलमा अभी मज गे अब फिर भी मिदम ट्राई पे और नो चाउमीन डाला होना चाउमीन चितान सुनुम डाला होना नेल पे अभी कम गी अब एसटी रेदो नवा को जिनिस को बनाव मेनखान अली हुदिस किदा और नवा लाइन लिंग फेड लगावना सपोर्ट लिंग पे अली टे जम लगे हजू पे चेदा आपे बेगर तो अली बलिंग ला दाड़ा आपे पे सपोर्ट लिंग अली लिंग लहा उनाते सपोर्ट दो अभी दरकार गया तीन चाउमीन पे कुसिया दया करते अली टे पे हजूआ जम लगे तो गाइस लड़कना पे नवा चाट दुकान पहली बार अली जिंदगी रे चाट लिंग दुकान दा पे और नवा चाट दुकान पे लड़कना और नवा पे ठेला तो मेहनत नहीं गई होना पूरा मेहनत तो चेमा होना और मेहनत का पैसा जम दो चीज का जो बन बड़ा गया जो पे आस ना लिए पे सपोर्ट लिए बढ़ाव लिए अली खाली मेहनत नवारे जो जमा में आप डिमांड हिसाब से जो नवारे ना चाट और नवारे अंडा फंडा जो में आप पे डिमांड दाड़ा और नवारे सब को में दाड़ा पे पे और गाड़ी गाड़ी पे नवा चला दिए गाड़ी पे मो चला जम दाड़ा एकदम हटिया रे विजिट पे और लिए चार दुकान हेल पे और जम लगा पे चिलका लिंग बना मा ठीक है ब्लॉग रे कंटिन्यू पे तो गैस इनको गंजरी तीक किया और नितो थोड़ा लेखा की हटिया लिंग तीका और नितो बंजी बाजार लिंग तीक ना और तीन बंजी हटी कना से तो अभी मज के आतो लेबर तो ढेर बार हो ना मज के लगा और हजी तुम तो बंजी हटिया और गापा खन तो पासे बॉर्डर लिंग दुकाना
नाते गोड्डा रे पे नेपम दाड़े लिया इनते गोड्डा को सीधे चलाया दुमका हिले पे नाम लिया और उन्हें 4 दुकान और तीन संगी संगी वीडियो पे नेल दया कमेंट रे लैपे और लैलिंग पे खाना जगह को नेलदा और सपोर्ट लिंग पे आसोकना लिंग पे जो पे सपोर्ट लिंग गड़ाव लिंग पे एनते अलिया मेहनत पे नेले कन गया पढ़ा लेका कदम चिकाया सरकार मा नौकरी बाय एमोग कना से एमोग कान रहो अलिंग नित बलिंग पढ़ाव कना नौकरी को अदोनाते अलिया नौकरी तो नोआ कन गया नेल दाड़े कन गया पे ठीक गया अलिंग हो ओने को मेना दुनिया रे बिजनेस कर गया सनम खन मारांग लटू रकाबो रे जरिया दो नाते अलिंग या बिजनेस ती अदो नोआ बिजनेस आपे बकरो थाई आपे गड़ो तान का और अलिया मेहनत तान का जरूर सक्सेस हो गया नाते मा नोआ सेटर में लिंग दुकान पे और नोआ तो दुकान लिंग चले दुकान पे जला कन गया और ये तभी तो ग्राहक को हजूआ हजूना ग्राहक और पे आपे वहाँ पे जम लगा अभी मज जिनिस बना सामने सुबह कैमरा कैमरा